अस्सलाम वालेकुम, सब कैसे हैं? Since I have received so many queries from the parents about viral infection in children, especially in the winter, it's really difficult to pass throughout all the winter safely because बच्चों की इम्यूनिटी इतनी अच्छी नहीं होती और वो बहुत जल्दी सिक हो जाते हैं। तो आपकी क्वेरीज को देखते हुए मैं आपके साथ ये ड्रिंक शेयर करती हूँ जो कि एग डक का ड्रिंक है। और जो डक का एग है वो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन वैल्यूज़ रखता है। उसके अंदर हाई मिकदार में जो है विटामिन ए पाया जाता है। डक एग में जो है बहुत ज़्यादा मिकदार में एसेंशियल्स फैट्स पाई जाती हैं, वाइटामिन पाए जाते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, मोर जो है ओमेगा फैटी एसिड पाए जाते हैं क्योंकि इसका कलर डार्क होता है। इसके अलावा ये ब्रेन हेल्थ में बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। बच्चों की स्पीच जो है, लेफ्ट ब्रेन को जो है ये सपोर्ट करता है अगर हम मसलसल कंटिन्यूसली इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा ये ब्रेन सेल्स को जो है एग डक प्रोटेक्ट करता है और ब्रेन के फंक्शन जो है प्रॉपर करने में बच्चे को सपोर्ट करता है, नर्वस सिस्टम को। आपने बत्तख का जो अंडा है उसको अच्छे से स्टर कर लेना है, इतना बीट करना है कि वो बिल्कुल वाटरी कंसिस्टेंसी में आ जाए, रनिंग कंसिस्टेंसी में आ जाए। मेरे पास मनुका हनी नहीं थी इसलिए मैंने मीठे के तौर पे कोकोनट शुगर ऐड किया है। आपको मैं यही एडवाइस करूँगी कि इस ड्रिंक को रेडी करने के बाद आप सर्व करते हुए हनी जो है वो मनुका हनी जो है वो ½ टीस्पून ऐड करके बच्चे को दें। जब बच्चे सीख होंगे तो आप दिन में 2 दफ़ा भी ये रिपीट कर सकती हैं, ये ड्रिंक दे सकती हैं। 4 साल से जो एज के ऊपर वाले बच्चे हैं जो कि 4 साल से बड़े हैं और छोटे बच्चों को दिन में 1 दफ़ा देंगे। मेक श्योर कि जब आप इसको गर्म दूध में ऐड करें तो स्लो ऐड करें, कि दफ़ा सारा नहीं डाल देना। बिल्कुल कस्टर्ड जब बनाते हैं सेम ऐसे ही फॉलो करना है आपने, और जेंटली आपने जो है वो डालना है और फास्ट आपने स्टर करते जाना है और खिलाते जाना है, मसलसल इसको मिक्स करते जाना है कि कोई गुठली और लम्स ना बने। और नीचे से आपने जब मुकम्मल डाल लेना है तो चूल्हा स्टोव बंद कर देना है और कंटिन्यूसली 2 से 3 मिनट जो है इसको मिक्स करते रहना है। इसके बाद जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो आप इसको ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड भी कर सकते हैं। अगर आपको लगे कि ये सही से मिक्स नहीं है वो भी मैं आपको करके दिखा देती हूँ। आप जब बच्चे सीखोगे तो इनको 2 दफ़ा दे सकते हैं एज आई सेड अर्लियर, लेकिन अगर बच्चा जो है 4 साल से छोटी एज का है तो वो दिन में 1 ही दफ़ा लेगा। सीकनेस के अलावा बात करेंगे जनरली, अगर आपने ये ड्रिंक इम्यूनिटी बूस्ट के लिए देना है तो पर डे 1 ही दफ़ा ये बच्चा हर एज ग्रुप का ले सकता है जो कि सेफ़र होगा। आप देख रहे हैं मैं अच्छे से उसको स्टर कर रही हूँ, लेकिन फिर भी मुझे लग रहा था कि इसको मुकम्मल जो है वो, क्योंकि बॉटल में मैंने देना था इसलिए मैं इसको हल्का सा ब्लेंड भी करने लगी हूँ आपको दिखाने के लिए भी कि आप इस तरह से इसको मिल्क शेक की तरह ब्लेंड करके गरम जो है वो हनी डाल के बच्चों को। जो डक हैक है वो बच्चों की स्पीच इम्प्रूवमेंट में बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है। लेफ्ट ब्रेन जो है जहाँ पे स्पीच का जो है लिंक है वो उसको रिपेयर करता है और सपोर्ट करता है नर्वस सिस्टम को। इस मुकाम पे जब आप बॉटल में डालें तो आप हनी ऐड करें, क्योंकि मेरे पास हनी नहीं थी इसलिए मैंने कोकोनट शुगर ऐड किया है। और जब बच्चे सीख हो तो ट्वाइस दें और इम्यूनिटी बूस्ट के लिए ओनली 1 टाइम पर डे, एनी टाइम बिफोर इवनिंग दें। मेक श्योर कि बच्चे के सोने से पहले डाइजेस्ट हो जाए। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे अपनी फीडबैक भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। थैंक यू।